हेलो नमस्कार दोस्तों, तो कैसे हैं आप लोग। दोस्तों आज हम बिल्ड करने वाले एक 70,000 रुपये का गेमिंग पीसी बिल्ड। अब दोस्तों ये पीसी बिल्ड एकदम इंसान पीसी बिल्ड होने वाला है, यानी कि आप इस पीसी बिल्ड में आप कुछ भी कर सकते हो। बोले तो 4K वीडियो एडिटिंग, 4K गेमिंग भी कर सकते हो, 144 गेमिंग भी पे आप गेमिंग 60 FPS प्लस पे आप गेमिंग कर सकते वाले हो। और ये बिल्ड का फीचर प्रूफ भी रहने वाला है। तो वीडियो के साथ साथ मैं आपको बेंचमार्क भी इंक्लूड करके दिखाऊंगा, तो वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है। तो वीडियो देखते रहे आखिर तक, और चैनल पे आने हो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब करो, क्योंकि ऐसी ही वीडियो आपके लिए रोज लाता रहता हूँ। और एक बात, तो पिछली वीडियो में इतना सपोर्ट देने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। और ये पीसी बिल्ड बेस्ड है AMD ryzen 5 के ऊपर। तो अगर आपको इंटेल के बिल्ड चाहिए तो आप मुझे नीचे कमेंट डिस्क्रिप्शन में या फिर कमेंट में कमेंट करके बता सकते हैं क्या आपको कौन सा बिल्ड चाहिए। तो ठीक है गाइस, चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो हमारा फर्स्ट कंपोनेंट हमने चूज़ किया AMD ryzen 5 3600। ये थर्ड जनरेशन का प्रोसेसर है। बेस क्लॉक आपको 3.6 गीगा मिल जाता है, बूस्ट क्लॉक 4.2 गीगा, 6 कोर 12 थ्रेड के साथ आता है। बात करें इसकी कैश मेमोरी की तो 35 कैश मेमोरी देखने को मिल जाता है। और बात करें इसकी प्राइसिंग की तो प्राइसिंग 16,500 में इजीली ऑनलाइन ऑफलाइन मिल जाएगा। और बात करें इसके लिंक की तो लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा AMD कंप्यूटर्स, तो आप नीचे से चेकआउट कर सकते हैं। बात करें इसकी प्राइस टू परफॉर्मेंस तो प्राइस टू परफॉर्मेंस जो है ना, तो काफ़ी अच्छी प्राइस टू परफॉर्मेंस आपको देखने को मिल जाएगी। दूसरे कुछ भी कंप्यूटर है ना जो इंटेल का, तो इंटेल के बढ़िया आपको इस प्रोसेसर देखने को मिल जाता है। और ये प्रोसेसर ओवरक्लॉकेबल भी है, यानी कि आपको ओवरक्लॉक यानी कि 4.5 गीगाहर्ट्ज़ तो आपको इजीली ओवरक्लॉक कर सकते हैं। और इसके साथ साथ आपका जो कूलर है ना, कूलर भी काफ़ी अच्छी खासी देखने को मिल जाता है। तो गाइस काफ़ी अच्छी है प्रोसेसर। और बात करें इसकी नेक्स्ट कंपोनेंट की, यानी कि मदरबोर्ड, तो मदरबोर्ड हमने चूज़ किया MSI B450 टोमाहॉक मैक्स मदरबोर्ड। काफ़ी अच्छी मदरबोर्ड है। AMD सॉकेट M4 सॉकेट के साथ आता है, राइजन सीरीज को सपोर्ट करता है, थर्ड जनरेशन मदरबोर्ड है। और अपडेटेड बायोस के साथ अप टू 64 GB मेमोरी सपोर्ट करता है। DDR4 4133 मेगाहर्ट्ज़ को आप सपोर्ट कर सकता है। बात करें इसकी ऑनलाइन ऑफलाइन प्राइसिंग की तो बात करें ऑनलाइन ऑफलाइन 10,000 में इजीली ऑनलाइन ऑफलाइन देखने को मिल जाएगा। और प्राइस टू परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छी है और फ्यूचर प्रूफ भी रहने वाला है और ओवरक्लॉकेबल भी है। ठीक है, तो काफ़ी अच्छी मदरबोर्ड है। बात करें इसके M4 सॉकेट की तो काफ़ी M4 सॉकेट काफ़ी सॉलिड। और VRM सेक्शन की बात करें तो VRM सेक्शन भी काफ़ी अच्छी आपको देखने को मिल जाता है। तो प्राइस टू परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छी, वैल्यू फॉर मनी भी आप इसको बोल सकते हो। तो बात करें हमारे नेक्स्ट कंपोनेंट की, तो नेक्स्ट कंपोनेंट देखिए मैंने चूज़ किया AMD ryzen 5 3600। काफ़ी अच्छी हो इसलिए मैंने चूज़ भी किया एक अच्छा रैम। तो अगर आपको नॉन 8GB वाला लेना चाहिए, यानी कि आपको पैसा बचाना चाहिए, तो मैंने कोर्सेयर का 3200 मेगाहर्ट्ज़ का 8GB की स्टिक लिया, यानी कि 16GB का मेमोरी। ठीक है, तो काफ़ी अच्छी आपको देखने को मिल जाएगा। इसकी बात क्या करूँ, ये तो वैल्यू फॉर मनी है। और बात करें इसके ऑनलाइन ऑफलाइन की प्राइसिंग के 5500 में इजीली ऑनलाइन ऑफलाइन आपको मिल जाएगा। ठीक है, तो काफ़ी अच्छी आपको रैम देखने को मिल जाएगा। अगर आपको 8GB रैम चाहिए तो 8GB रैम की लिंक भी मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। ठीक है, तो डिस्क्रिप्शन में भी दे दूँगा। और इस वॉइस के लिए माफ़ी चाहूँगा, मेरा जो गला है ना थोड़ा जुकाम है, इसलिए वॉइस काफ़ी अच्छी नहीं आ रही है। ठीक है, तो गाइस वेरीवेज बात करते हैं हमारे नेक्स्ट कंपोनेंट की। नेक्स्ट कंपोनेंट हमने चूज़ किया वो एक्सटर्न डिजिटल का WD Blue 1TB का हार्ड डिस्क। ऑनलाइन ऑफलाइन में 2600 में इजीली मिल जाएगा। ठीक है, बात करें अभी SSD की तो आज की डेट में SSD लगाना कंपलसरी हो गया। ठीक है, आज की डेट में SSD आपको लगाना ही पड़ेगा, क्योंकि आप तो चाहती है आपका जो सिस्टम काफ़ी फास्ट, इसलिए मैंने कम से कम 120GB का एडिटर का SSD लिया। तो ऑनलाइन ऑफलाइन बात करें इसकी प्राइसिंग की तो 1400 में इजीली मिल जाएगा। ठीक है, और बात करें इसकी जान की हमने बात की है Zotac गेमिंग G4 GTX 2060GB DDR6 ग्राफिक्स कार्ड। काफ़ी बढ़िया आपको वैल्यू फॉर मनी। और जितना भी आज के टाइम में जितना भी गेम या फिर आने वाले जितना भी गेम आपको 60 FPS प्लस आपको गेमिंग करवा देगा। काफ़ी बढ़िया आपको देखने को मिल जाता है, फीचर प्रूफ भी है। इस ग्राफिक्स कार्ड से आप 4K वीडियो रेंडरिंग कर सकते हैं, एडिटिंग कर सकते हैं, और काफ़ी बढ़िया आपको स्ट्रीमिंग भी करने पे आपको अच्छा लगेगा। ठीक है, तो काफ़ी अच्छे आपको देखने को मिल जाता है। तो बात करें इसके ऑनलाइन ऑफलाइन की 26,000 में इजीली ऑनलाइन ऑफलाइन देखने को मिल जाता है। और काफ़ी एक तरफ से बोले तो काफ़ी आपको वैल्यू फॉर मनी देखने को मिल जाता है। तो वैल्यू फॉर मनी है। और बात करें इसकी सबको चलाने के लिए एक पावर सप्लाई, तो पावर सप्लाई आपको कोई अच्छा सा पावर सप्लाई लेना पड़ेगा। ठीक है, क्योंकि अगर आप आफ्टर मार्केट आप पावर सप्लाई ले ले तो
तो कोई भी ऐसा चलेगा। लेकिन अगर आपको अच्छा है, एकदम अच्छा लेना चाहिए, तो मैंने कॉर्सर का CX650 SMPS वाट का मैंने 80+ बोन सर्टिफिकेशन के साथ आता है। काफ़ी अच्छी आपको पावर सप्लाई देखने को मिल जाता है। बात करें इसको ऑनलाइन ऑफलाइन स्टोर की प्राइसिंग की, तो 5200 में इजीली मिल जाएगा, ठीक है। तो काफ़ी आपको पावर सप्लाई देखने को मिल जाएगा। और बात करें इतना सुंदर, अगर आप इतना अच्छा बिल्ड कर रहे हो तो एक कैबिनेट भी अच्छा खासा होना चाहिए, ठीक है। तो कैबिनेट हमने चूज़ के एनटेक डार्क एवेंजर AD थे 8GB फुल ATX कैबिनेट के साथ आता है। मीटर कैबिनेट है और काफ़ी अच्छी आपको फ्रंट में 3 8GB फैन देखने को मिल जाता है। ऊपर 360 mm का रेडिएटर लगा सकते हैं। पीछे का 120 mm का एक फ़ैन देखने को मिल जाता है। काफ़ी बढ़िया आपको देखने को लुक। बात करें आपको फ्रंट में 4 LED स्ट्रिप्स देखने को मिल जाता है, 8GB LED स्ट्रिप्स, तो काफ़ी देखने को बढ़िया लगता है। और देखने से एक ट्रांसफॉर्मर लुक भी आपको देखने को प्रोवाइड करता है, ठीक है। तो काफ़ी बढ़िया आपको देखने को मिल जाता है कैबिनेट। तो बात करें इसका ऑनलाइन ऑफलाइन प्राइस की, तो 6200 में इजीली मिल जाएगा। तो 6200 में इजीली आपको ऑनलाइन ऑफलाइन मिल जाएगा, काफ़ी अच्छी। और ओवरऑल बात करते हैं हमारे टैक्स की, तो काफ़ी अच्छे आपको देखने को मिल जाता है टैक्स। और बात करें अभी टोटल कितना हो, टोटल हमारा 70,200 में इजीली हो जाता है सब कुछ। तो वीडियो काफ़ी लाइक किया, तो वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो लाइक कर लेना। चैनल पे नए चैनल को सब्सक्राइब कर। अभी देखते हैं हमारे जो बेंचमार्क, तो बेंचमार्क अभी तक आप देख रहे हैं। Warriors around, don't get caught in the mosh pit. Fuel to the fire, ain't nobody can stop it. Trouble in my city, but you know I'm across it. Got a 40 on my hip and I'm liable to spark it. Throw down these hits, my click is indivisible. I aim, you duck, I squeeze, now you invisible. I'm not afraid of getting physical. All these different chemicals are fogging up my visuals. Bloods on my hands, got slugs on my gunners. Yo, we notorious, we ain't no runners. Bloods on my hands, got slugs on my gunners. Yo, we some warriors, they ain't gon' run us. Bloods on my hands, got slugs on my gunners. Bloods on my hands, got slugs on my gunners. Put on my strap, put on the beam, put on the map, put on my team. Take out every motherfucker in between, know what I mean? Better myself, better my aim, better my rap, better my name. Killing rappers on my hang on by their chains for the fame. Never thought I would it, now I'm running this. You don't wanna follow me, now I'm in front of this. I ran in the truck with the truth, trying to get it what it do. Battling and I ain't never lose, we some motherfucking warriors. Cover the map and still ain't know where you can find me at. Journey through the mind of an insomniac. I ain't never sleep, staying ready, keep an eye out for the fakes. For the snakes, roll the clip and I'ma pull it, something shakes. Never go to battle if you plan to lose. Life a game of chess, you gotta plan the moves. Middle fingers up, I'm not a fan of rules. Fighting for the right to live in peace and not like animals. Bloods in my hands, got slugs on my gunners. You'll be notorious, we ain't no runners. Bloods in my hands, got slugs on my gunners. We some warriors, they ain't no runners. Bloods in my hands, got slugs on my gunners. Bloods in my hands, got slugs on my gunners. Put on my strap, put on the beam, put on the map, put on my team. Take out every motherfucker in between, know what I mean? Better myself, better my aim, better my rap, better my name. Killing rappers on my hang on by their chains for the fame. Never thought I would it, now I'm running this. You don't wanna follow me, now I'm in front of this. I ran in the truck with the truth, trying to get it what it do. Battling and I ain't never lose, we some motherfucking warriors.
better my aim, better my rap, better my name. Killing rappers on my hang, I'm by their chains for the fame. Never thought I would it, now I'm running this. You don't wanna follow me, I'm out in front of this. I ran in the jungle with the truth, trying to get it what it does. Battling and I ain't never lose, we some motherfucking warriors. Still ain't know where you can find me at. Journey through the mind of an insomniac. I ain't never sleep, staying ready, keep an eye out for the fakes. For the snakes, roll the clip and I'ma pull it, something shakes. Never go to battle if you plan to lose. Life a game of chess, you gotta plan the moves. Middle fingers up, I'm not a fan of rules. Fighting for the right to live in peace and not like animals. Bloods in my hands, got slugs in my gunners. You'll be notorious, we ain't no runners. Bloods in my hands, got slugs in my gunners. We some warriors, they ain't no gunners. Bloods in my hands, got slugs in my gunners. Bloods in my hands, got slugs in my gunners. Put on my strap, put on the beam, put on the map, put on my team. Take out every motherfucker between. Know what I mean? Better myself, better my aim, better my rap, better my name. Killing rappers on my hang, I'm by their chains for the fame. Never thought I would it, now I'm running this. You don't wanna follow me, I'm out the front of this. I ran in the jungle with the truth, trying to get it what it does.